ढीला रखेंगे। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक बार और। लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, फिर से लंबा सांस छोड़ेंगे। इधर को देखिए करवट साइड लेंगे, और आगे से और नीचे थोड़ा आगे आगे। इसको पढ़िए। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, और आगे। लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, कंधा में कोई दर्द नहीं रहता है, गर्दन में कोई दर्द नहीं रहता है। खड़ा हो जाइए करवट लेके। घर में भी उठिए ना, तब साइड लाइन में उठो, ठीक है, डायरेक्ट नहीं उठना है। ये सर सामने आ जाइए और आगे ऐसे ऐसे ग्रिप कीजिए, बॉडी को गिरने देंगे, है ना, बॉडी को गिरने देंगे। पैर वही रहेगा, पैर वही रहेगा। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, थोड़ा सा और है। कल दर्द कम हुआ है? कल से दर्द कम है। कितना कम हुआ है? दर्द कम है सर, बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा कम हो गया। 100 में कितना कम लगभग? 100 में सर 80%। 80%? मतलब एक दिन के इलाज में आपका 80% दर्द कम हो गया। और और कितना दिन से था ये? सर ये तो बहुत 15-16 साल से था सर। 15-16 साल से? यस सर। ओके, ठीक है, आइए, अभी तो हो जाएगा।